हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, बेसिकली मैं एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहा था, ठीक है। काम करते करते इस ड्रिल का बैटरी डेड हो गया और ये काम नहीं कर रहा है बिल्कुल, ठीक है। मैं इस ड्रिल का बैटरी को यहाँ से निकाल के, इसमें से निकाल के यहाँ पे एक जैक लगाऊंगा और आउटपुट से एक चार्जर को कनेक्ट करके 12 वोल्ट की चार्जर को कनेक्ट करके मैं इस ड्रिल को चलाऊंगा, ठीक है। इसे करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैंने उस बैटरी से इस बोर्ड को निकाल लिया है, ठीक है, और एक बैटरी को रख लिया है। तो मैं इसमें वायरिंग कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप देखते रहिए। मैंने इसमें एक छेद कर लिया है, आप देख सकते हो। मैं इसकी रेड वायर को इसकी प्लस वाली साइड में घुसा लिया हूँ, ठीक है। तो अब इसे सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इसका प्लस और माइनस पे वायर कनेक्ट कर दिया हूँ, ठीक है। और फ्रेंड्स, इस ड्रिल मशीन की इस स्विच को पावर देने के लिए इसमें से होके यहाँ से 4 से 5 वोल्ट जाता है, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, हमें इस प्लस में से एक रेजिस्टर को लगाना पड़ेगा, ठीक है। मैंने 820 ओम का रेजिस्टर ले लिया है, ठीक है। तो मैं इसको इस प्लस में से यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा, ओके। तो फ्रेंड्स, मैंने इस साइड से एक रेड वाली वायर पे और यहाँ में से इस वाली पॉइंट पे मैं रजिस्टर के दोनों पॉइंट निकाल लिया हूँ। अब इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। अब इसको बंद कर लेते हैं। ये तो नहीं जा रहा। तो मैंने इसको यहाँ पे ठीक से बैठा लिया है, ठीक है। मैं थोड़ा फेविक्विक इसमें दे दूँगा। तो अब इसे चेक करने की बारी, ठीक है। इसको इसमें लगाऊंगा। कैमरा ऊपर।
सकते हो फ्रेंड्स, ये चलने लगा है। टन टन। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो को शेयर भी कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।